हेलो अरविंद, क्या हाल चाल है? मेरे को तो बढ़िया होंगे, फर्स्ट क्लास होंगे। तो मैं आया था कैंट के आर ओ पे, जिसका मॉडल नेम था कैंट ग्रांड प्लस। कंप्लेंट थी इसके अंदर कि सायरन बीप कर रहा था काफ़ी देर तक। कस्टमर काफ़ी डर गए थे कि कहीं ज़्यादा खर्चा आर ओ के अंदर ना आए, क्योंकि उन्होंने कैंट वाले को ही बुलाया था। उसने 5,500 से 6,000 रुपये खर्चा इसके अंदर बताया था। तो सबसे पहले करते हैं आर ओ को रीसेट, कि कोई और दिक्कत तो नहीं है, कि यूवी वगैरह लग रहा हो। यूवी तो वैसे साफ साफ दिख रही थी कि कहीं से कोई काली नहीं पड़ी हुई है। और रीसेट होने के बाद ग्रीन लाइट जल जाती है। पानी को करते हैं ऑन। ये आ रहा है हमारा वेस्टेज पानी, यानी कि आर ओ हमारा चल गया और वो परफेक्ट है। एक बार ऑन करके ऑफ करके ऑन करके दोबारा देख लेते हो, ताकि दोबारा सायरन की दिक्कत तो नहीं आ रही है। दोबारा भी हमारा आर ओ बिल्कुल परफेक्ट तरीके से चल जाता है, कोई भी बीच की प्रॉब्लम नहीं आ रही होती है। इधर चेक कर लेते हैं फ्लो, कि फ्लो कितना आ रहा है। तो अपना प्योर वाटर का जो पाइप है वो निकाल के फ्लो चेक कर लेते हैं। फ्लो आ रहा होता है हमारा बिल्कुल परफेक्ट, TSP 87 आ रहा होता है। कस्टमर को बोलते हैं कि इसमें सेडिमेंट कार्बन और एक प्री फिल्टर चेंज होगा। उस समय हो गया था 1.5 साल के आसपास। सबसे पहले खोल लेते हैं प्री फिल्टर। प्री फिल्टर में हाउसिंग चैम्बर फिल्टर देख सकते हैं, काफ़ी गंदा हो रखा है। और ये है हमारा रो वाटर पानी, जो कस्टमर के सप्लाई में आता है। कितना गंदा पानी है। फिल्टर चेंज करने के बाद हाउसिंग को टांग देते हैं, बारी इनलाइन फिल्टर चेंज करने की। अंदर सेडिमेंट कार्बन बाहर निकाल के फेंक देते हैं और डाल देते हैं नया फिल्टर इसके अंदर। फिर करते हैं आर ओ को चेक। आर ओ हमारा चला था बिल्कुल परफेक्ट, प्योर वाटर प्योर और वेस्टेज का फ्लो बिल्कुल परफेक्ट रहा था। और कर देते हैं अपने आर ओ को हैंग। कस्टमर से लेते हैं पेमेंट और निकल जाते हैं अपने अगले काम के लिए।